तो कैसी हो मेरी दोस्त? कितने दिन बाद मिली हूँ तुमसे। तुम इतना क्यों परेशान लग रही हो? बस कुछ नहीं, बहुत परेशान हूँ, खाने को नहीं है। तुम परेशान नहीं हो, अल्लाह की ज़ात पे भरोसा रखो। चलो हम लोग घर चलते हैं, शेर के आने का टाइम हो गया है। ऐसा ना हो वो हम दोनों को खा जाए। हम दोनों को यहाँ से चलना चाहिए है। शेर के और उसके दो चीते का आने का टाइम हो गया है। चलो भागो। देखो कहाँ रह गया है ये चीते का बच्चा। मैं कब से इंतजार कर रहा हूँ, अभी तक आया नहीं ये। ओ मेरे दोस्त, कहाँ थे तुम? बस कुछ नहीं, मैं बिजी था। ऐसे भी कहाँ बिजी थे, बस बिजी था। आज मैं तुम्हें जादू दिखाऊंगा। मैं तुम्हें गायब होके दिखाऊंगा कि कैसे गायब होते हैं। तुम हैरान हो जाओगे मेरे दोस्त। आज मैं तुम्हें अपना जादू दिखाऊंगा। ये मैं चला चला चला, ये मैं यहाँ से चला और अब मैं चला। वाह, अब देखना मैं कैसे पहाड़ के अंदर घुस जाऊंगा और मैं वापस आ गया। देखा मेरा जादू मेरे दोस्त। अरे कहाँ जा रहे हो मेरे दोस्त, वापस आ जाओ।